है आज की एक वीडियो बड़े प्रॉब्लम अगर कोई दूर दराज के इलाके से बायो लैब करना चाह रहा है यानी कि बी एस जोरलॉजी बायो टेक्नोलॉजी बायो इन्फॉर्मेटिकॉजी के पुराने स्टूडेंट्स या पाँचवें वाले तो उनके लिए आपको पता है कि बायो लैब को चेंज करना जो प्रैक्टिकल लैब आपकी सेलेक्ट हो गई थी उसको चेंज करना नामुमकिन था लेकिन यूनिवर्सिटी ने अब एक चांस दे दिया आपको तो आप अब जो प्रिस्क्राइफिक मेथड है दिया हुआ उसके मुताबिक आप जो अपनी लैब चेंज कर सकते हैं अपनी मर्जी की लैब चेंज कर सकते हैं यानी सेलेक्ट कर सकते हैं पुरानी लैब से तो सारी की सारी जो डिट, तो डिटेल्स हैं मैं आपको इस वीडियो में बताता हूँ उससे पहले आपने एक काम करना है हमारा चैनल है खान पर वो आप सर्च कर लीजिएगा यूट्यूब के ऊपर आप देख रहे हैं और आपने उसको सब्सक्राइब कर लेना है के नाम से आपको ऐसी तमाम वीडियोस अपडेट्स आपको मिलती रहेंगी इंशाल्लाह सब्सक्राइब कर लें करने से ये होता है कि आपको वीडियो ढूंढने नहीं पड़ती आपके मोबाइल के नोटिफिकेशन के ऊपर आ जाती जैसे ही कोई वीडियोस आप सर्च करते हैं या जो भी हम वीडियो अपलोड करते हैं आपको मिल जाती है तो सबसे पहले जो हमारा आज का मकसद है वो जल्दी से देख लें और वीडियो गेंट तक देखें और समझ लें अच्छी तरह जो चीज़ें आपको रिक्वायर्ड हैं और वो आपने प्रोवाइड करनी है यूनिवर्सिटी को और आपका जो लैब का प्रॉब्लम है वो चेंज हो जाएगा सॉल्व हो जाएगा तो चलते हैं वीडियो की तरफ आज की और सबसे पहले आपने अपना एल ओपन कर लेना है और एल में आपने जो बायो के स्टूडेंट्स हैं उनको नोटिफिकेशन के अंदर ये सारी चीज़ें बताई हुई हैं यूनिवर्सिटी ने मैं आपको दिखा देता हूँ मैंने एक एल एम एस ओपन किया है और ऐसे सब्जेक्ट जिनके फोर ग्राइटावर्स होते हैं वो लैब वाले होते हैं और तो अब उसको आपने क्या करना है नोटिफिकेशन उसके अंदर आया हुआ है आपने उसको ओपन करना है और उसको गौर से पढ़ना है वो कहते हैं जी वन टाइम ऑप्शन लैब सिटी चेंज अब लैब सिटी चेंज करने के लिए वन टाइम ऑप्शन है इसको बार बार आप चेंज नहीं कर सकते इसको गौर से पढ़ लीजिएगा स्टूडेंट दिस इज ओनली फॉर हु वांट टू चेंज दे आर लेब सिटी फॉर जैन रीजन नो यू कैन चूज़ द लेब सिटी लेब एट यूर कन्वीनियंस फ्राम द गि फिफ्टीन सिटीज़ बट दिस इज़ ओनली वन टाइम ऑप्शन ये नीचे पंद्रह शहर दिए गए हैं जिसमें से आप कोई भी चूज कर सकते हैं लेकिन ये आखिरी दफ़ा होगा आप ऐसा नहीं कहेंगे कि आप फिर से दोबारा से एक दफ़ा चेंज कर लिए तो अगले सेमेस्टर में फिर कहें कि हमें आप दोबारा से यूनिवर्सिटी ऑप्शन देते दे चेंज करने की और ये 21 अगस्त को यानी कल के दिन में ये नोटिफिकेशन आया है अब एक तो ये है कि ये पंद्रह शहर हैं इनमें से आप किसी में भी, भी अपनी लैब सेट कर सक सेलेक्ट कर सकते हैं दूसरी अब जरा इंस्ट्रक्शन पढ़ लें वी विल कंसिडर यू योर रिक्वेस्ट ओनली इफ़ यू डू द फॉलोइंग्स अब उसको एक्सेप्टेबल बनाने के लिए आपने क्या करना है सबसे पहले तो आपके मोबाइल में आपकी जो व्यू ई मेल है ना वो लगी होनी चाहिए यहाँ देखेंगे ये आई डी है और इसी आईडी के आगे उन्होंने ऐट दी रेट वी डॉट ए डी यू डॉट या बसपात यहाँ पे आपके फर्स्ट नैम के लेटर भी ऐड कर दिए होते हैं वो आपको अब आप पता चल चुका है कि ई क्या होती है और कैसे ऐड करनी है वो एक अलग वीडियो जो है ना आ, अपलोड है ऑलरेडी इसके ऊपर ही चैनल के ऊपर आप देख सकते हैं आप सेकेंड पहले आपने ईमेल लगा ली अपने मोबाइल में दूसरी रिक्वायर क्या है रिक्वायर्ड टू अटैच एफिडेविट एफिडेविट क्या होता है कि आ, एक स्टैम्प पेपर आपने लेना है जो बाहर से आपको पता है कि दाल तो वग़ैरह वो मिल जाते हैं और उस उसके ऊपर क्या लिखा होना चाहिए यू विल नॉट रिक्वेस्ट फॉर द लैब चेंज ड्यूरिंग द डिग्री प्रोग्राम एड चलो आपने उसके ऊपर लिखना है कि भाई मैं हल्फन ये बयान करता हूँ कि मैं अब इसके बाद से दोबारा अपनी डिग्री के दौरान कभी भी लैब चेंज करने का जो मुतालबा नहीं करूँगा ये मेरा आखिरी और पहला मौका है मेरा लैब सिटी चेंज करने इसके बाद मैं चेंज नहीं करूँगा आपने लिख के दे देना है इसके बाद हम मुतालबा नहीं करेंगे तो ये इसलिए लिखवाया जा रहा है ना कि आप अगले सेमेस्टर में फिर रिक्वेस्ट सेंड करना शुरू कर दें कि भाई नहीं हमें तो जी अब दोबारा से पर चेंज कर दें तो इस वजह से लिखवाया जा रहा है तो और ना ही ये दोबारा से चेंज होगा अब तीसरा ये क्या है तीसरा ऑप्शन ये है कि प्रोवाइड देंशन इंफॉर्मेशन इन द टेबल आपने क्या करना है इसको इसको कॉपी कर लेंगे ठीक है आप इसको खुद भी बना सकते हैं कॉपी करेंगे और इसको एमएस वर्ड के अंदर जब हम इसको टाइप करेंगे यहाँ एम एस वर्ड हमारे पास आ गया तो यहाँ पे इस तरह ये बनाया जा सकता है अब वो कहते हैं कि स्टूडेंट नेम तो आपने यहाँ पे लिखना है अपना नेम ठीक है जी नेम है एम डॉट अली ठीक है फर्स कर रहा हूँ मैं आपको बता रहा हूँ तो आपने पूरा नाम लिखना है ठीक है यानी स्पेलिंग जितने भी है आपका मोहम्मद अख्तर अली है चौधरी तो आपने शॉर्ट नहीं करना कंप्लीट लिखना है एम की जगह पे पूरा मोहम्मद लिखना है यहाँ पे आपका आईडी आ जाएगा बी सी दो सौ दस बीस तीस जो भी है ठीक है होम बेस और कैंपस बेस इन केस ऑफ कैंपस बेस विच कैंपस एंड सिटी ठीक है तो कैंपस बेस आप करेंगे लिखेंगे कैंपस बेस और साथ में कोड आ जाएगा उस कैंपस पे और आप लिखेंगे साथ में कानपुर या जो भी आपका सिटी है वो आपने लिख देना है ठीक है इस तरह लैब सिटी एट द टाइम ऑफ एडमिशन एडमिशन के टाइम अगर आपका है जी बी एच बहावलपुर या लाहौर है जो भी है आपने वो लिख देना ठीक है लैब करंट लैब सिटी ठीक है करंट लैब सिटी कौन सा है बाजू का ऐसे होता है कि एडमिशन के वक्त आपने भावलपुर लिखवाया लेकिन फिर आपने चेंज करवा लिया दरम्यान में जब एक दफ़ा यूनिवर्सिटी ने ऑप्शन दिया तो फिर वो आ, कोई और हो गया तो आपने ये चीज़ें अपने एल में चेक कर लेनी यहाँ पे आपको प्रोफाइल के अंदर आपको ना बता दिया जाता है ठीक है प्रोफाइल में आप चेक करेंगे तो आपको अपना लैब सिटी भी नज़र आ जाए लिखा हुआ एडमिशन के ऊपर आप जरा आगे चलते हैं फॉर्म फिल कर लेते हैं करंट लैब सिटी वो भी जी बी है बहावलपुर है ठीक है अब सिटी फ्रॉम ऊपर बताए गए हैं तो आप लिखेंगे अगर आप फैसला या से कोई भी जाना चाहते हैं फर्श करें कोटा रखना चाहते हैं कोटा हो गया एविडेंस आपने अब लैब चेंज करना बताना है कि किस वजह से आप उसको चेंज करना चाह रहे हैं कोई रीजन होती है ना रीजन आपने यहाँ पे देनी है और डॉक्यूमेंट्री एविडेंस एविडेंस भी देना है कि इस वजह से फर्ज करें कि कोई शादीशुदा है और उसकी शादी जो है कोयटा में है तो उसके लिए फिर ज़ाहिर एक बात है कि जाना वहाँ पे आसान है या कि कोई भी और भी रीज़न है ये रीज़न स्टूडेंट खुद प्रोवाइड करेगा कि उसको अगर वह चेंज करना चाह रहा है तो क्यों दूसरी जगह पे जाना चाह रहा है रीज़न लिखें अपना तसली के साथ ताकि भैया को समझ आ जाए कि वाकई आपकी जो प्रॉब्लम है वो चैन हुआ ना ना कि आप बिलाज कर सकते थे ठीक है एक तो ये हो गया अब अगली बात आ जाए ठीक है ना ये ले लैब सिटी देखें इनका मैं फॉर एग्जांपल बता रहा हूँ कि एडमिशन के वक्त भावलपुर था फिर इनका लैब सिटी चेंज करके फैसलाबाद रखा गया अब अगर ये चेंज करना चाहें पास कोर्स करने के लिए तो चेंज करना चाहें तो मैं आपको ऑप्शन बता रहा हूँ कि फिर आपने यहाँ से प्रोफाइल में चेक करने के बाद जो भी चेंज करना चाहें उसी के मुताबिक आपने करना अब हम वापस चले जाते हैं उसी की तरफ यहाँ पे आए ठीक है एक तो ये हो गया इस तरह इंफॉर्मेशन देनी है आपने हिस्ट्री अबाउट द स्टेटस होम बेस एंड कैंपस बेस वेरीफाइएबल फ्रॉम द एलएमएस एनी कंट्रोडक्शन कैन लीड टू द कैंसिलेशन ऑफ द एडमिशन ठीक है अब ये हिस्ट्री जो है ना ये यही है जो ऊपर आप दे रहे हैं स्टेटस क्या है स्टेटस आपने यहाँ पे जो चेक यहाँ पे बताना है और ये आपका स्टेटस है इसमें आपने गलत बयानी नहीं करनी बिल्कुल ये आपका कुछ और हो ठीक है तो यहाँ पे फैसलाबाद लिखा है तो आप लिख दें जी पावलपुर या खान आ, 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 लाहौर लिख दें इस तरह यहाँ से सारी इंफॉर्मेशन आपकी बिल्कुल हंड्रेड परसेंट करेक्ट होनी चाहिए कोई गलत बयानी आपने इन चीजों में लिखने में नहीं करनी तो ये आप फॉर्म फिल कर रहे हैं कि ऐसे ही वजह कुछ ही छोट मोट लिख रहे हैं ठीक है अब आ जाए अगली बात वापस चलते हैं उसी पेज के ऊपर और यहाँ पे आपने ना जस्टिफिकेशन लिख लिया नोट प्लीज नोट ठीक है ये जो तो लाइनें हैं ये आप लिख लेंगे अपनी जस्टिफिकेशन वजात वगैरह लिख लेंगे और ये भी आप उसके अंदर ऐड कर देंगे ठीक है ये हम यहाँ पे ऐड कर देते हैं नीचे

अवेलेबलिटी एंड द टाइम ये जरूरी नहीं है कि चेंज हो जाए और ये आपकी जो रिक्वेस्ट है रिजेक्ट भी हो सकती है एक्सेप्ट होने के लिए जरूरी है अवेलेबिलिटी ऑफ सीट्स एंड द मैरिट ठीक है और लास्ट डेट क्या है एविडेविट एंड बायो practical.coordinator@vu.edu और आपने ये सारी चीजें जो है ना जो ऊपर मैंने बताई हैं आपको एक तो वो जो एफ आईडी कार्ड आपने 100 रुपए का लेना है और ये मालूम पता आपने एक पेज के ऊपर स्कैन करके लगा लेनी है यहाँ पे आपने टाइप करना है ठीक है और ये आपने सेंड करनी है इस ईमेल के ऊपर और यूज कौन सा ईमेल करना है आपने ये अपने वाला इस तरह का जाहिर याद रखें ऐसा कोई भी जो पर्सनल ईमेल है जैसे कि मेरा नाम शकील है मैं लिख दूँ कि शकील डॉट वन टू शकील एट द डेट जी मेल डॉट काम यानी कोई भी ऐसा ई मेल जिसके लास्ट में जी मेल आएगा या हुआ आएगा हार्ट मेल आएगा उसको आपने यूज़ नहीं करना आपकी जो पर्सनल ई मेल बना के दी गई है ऐट द डेट वी यू डॉट ई डी डॉट पी के उसको इस्तेमाल करके आपने ये सारी चीज़ें आपने सेंड कर देनी है इसके ऊपर ठीक है और नो बॉडी कैन चेंज द लैब विदाउट द फाइनेंशियल फाइनल अप्रूवल फ्रॉम द अथॉरिटी और ये फाइनल अथॉरिटी कौन है बच्चों यूनिवर्सिटी की अथॉरिटी है तो वही आपको ये करके दे ठीक है तो यहाँ पे एफिडेविट जो ऊपर यहाँ पे बताया गया ना कि ये सौ रुपये वाला एफिडेविट है वो यहाँ पे आपने बनवा लेना है ठीक है इसको हम कॉपी कर लेते हैं ठीक है ये कॉपी हो गया और फिर हम आपको इसको एक अलग पेज के ऊपर क्योंकि मैं उसको आगे ही लिख देता हूँ इस तरह का आपने बनवा लेना एफिडेविट वो आपको बना देंगे ठीक है ये स्टेटमेंट आप चाहे लिख के यहाँ से कॉपी करके भी ले जा सकते हैं ठीक है वो इसके ऊपर आपको बना देंगे एफिडेविट सेम एज और यहाँ पे आपने क्या करना है नेम की जगह पे अपना अपना नाम लिख लेंगे जैसे हमने लिखा है एम अली ठीक है और आपने पूरा नाम लिखना है अपना ठीक है और आपका आईडी क्या है जी जो मैंने अभी लिखा था बी सी वन टू थ्री फोर और डाटा ने टू स्टेट ऑफ द फॉलोइंग ये आपने करना है यहां पे अंगूठा लिखना है यहाँ पे आपने अपना फुल नाम लिखना है नाम लिख देंगे जैसे मोहम्मद अली है और नीचे सिग्नेचर और उसके बाद क्या करेंगे सी एन आई सी ठीक है तो सी एन आई सी आपने लिख लेना अपना नंबर और यहाँ पे दूसरी तरफ आपने अंगूठा लगा देना लगाएंगे तो ये आपका काफी हो गया और इसका मतलब होता है कि आपने उस एफिडेविट को वेरीफाई भी करवाना है तो ये जो चीजें हैं ये वाला एक अलग पेज होगा और ये वाला एक अलग पेज होगा ठीक है तो ये सारी चीजें आपने एक पेज के ऊपर स्कैन करें दोनों तो की एक फाइल बनाएं और फिर उसको आपने इस ईमेल के ऊपर कर देना है मेल लास्ट डेट है 26 8 2023 तक जो एप्लीकेशन आप इस तरह से बनाकर सेंड कर देंगे वो तो वही कंसिडर होगी और इसके बाद कोई भी एप्लीकेशन कंसिडर नहीं होगी डिटेल्स आप जो मैंने बताई हैं वो सारी के सारी अनाउंसमेंट के अंदर मौजूद हैं आप वहाँ से देख सकते हैं और उसको फॉलो कर सकते हैं तो ये जल्द अज जल्द कर लें जिनका भी कोई प्रॉब्लम है तो लग रही उनका ये चेंज हो जाए और लैब का मसला ख़त्म हो जाए ताकि वो प्रैक्टिकल करके अपनी डिग्री कम्प्लीट कर सकें तो इन शाला मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अपना ख्याल रखिएगा चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इस तरह की वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें चलो नेक्स्ट वीडियो में अपना ख्याल रखिएगा अल्लाह हाफिज